रहती थी और कोल्ड हमेशा हो जाता और कफ फ्लैम बलगम बहुत गिरती थी। तो जब से मैं यहाँ इन लोगों के कांटेक्ट में आया, जब से देयर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्व हुई है। उसका मेन जो था, कभी मैं कुछ जैसे कर्ड दही ले लेता था या ठंडा ले लेता था तो कुछ भी तो मेरे को फट से कोल्ड हो जाता था। आफ्टर यूजिंग दिस मेडिसिन नो सच प्रॉब्लम, ऐसी मेरे को दिक्कत नहीं आ रही है। दैट इज़ द रीज़न मैं दोबारा यहाँ पर फिर अपने फैमिली के बाकी मेंबर्स को भी करके। अच्छा, तो फैमिली में और किसने यूज किया है? मेरी मिसेज का था नी के लिए, उनको भी क्रॉनिक प्रॉब्लम थी काफ़ी। इस तेल को यूज़ करने से पेन कम हुआ है, तो पूरा रिलीफ तो नहीं मिला है लेकिन प्रोग्रेस इज इन प्रोग्रेस, उससे थोड़ा फर्क पड़ रहा है। सबसे मेन प्रॉब्लम जो मेरी फैमिली मेंबर मेरा ग्रैंडसन था उसके साथ, उसको अक्सर खांसी और जुकाम रहती थी। खांसी रहती थी जब भी होती तो उसको हम इनहेलर देते थे। अभी इनहेलर बंद तो नहीं किया, थोड़ा ले रहे हैं, लेकिन जिसको यूज़ करने से उसको भी थोड़ी प्रॉब्लम है। और सबसे बड़ी बात है कि अब यहाँ के संस्थान में इतना विश्वास बढ़ गया है कि हम लोग स्पेशली सिंगापुर से इंडिया आए हैं, स्पेशली से टाइम लेकर के हम उनकी प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं। आपके सन को भी कोई प्रॉब्लम थी ना? बेटे के लिए ऑयल नहीं लिया था? हाँ, बेटे को ग्रैंडसन। अच्छा, ग्रैंडसन के लिए, ठीक है। एक हमारी सिस्टर ला है साली हमारी, हाँ जी, उसको प्रॉब्लम थी, उसके लिए भी मैंने ऑयल अभी लिया, उसने इस्तेमाल शुरू नहीं किया, जस्ट मैंने भी बाई किया, उसको पंजाब भेजा। If there is some progress, you must appreciate this company or friends, and God will